बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। तो जी आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है मेथी गोश्त ना, मेथी आलू गोश्त। तो इसको जो है ना भाजी गोश्त भी बोलते हैं। तो ये आपको आज सीखने को मिलेगी न्यू रेसिपी। और क्या कहते हैं, आजकल तो आपको पता है मेथी कितनी अच्छी आई हुई है, छोटी छोटी सी जो है इतनी माशाल्लाह से बाज़ार में आई हुई है। बस मेथी को आपको पता है तोड़ने की जो है ना मेहनत होती है, वरना तो वो बनती तो बहुत मज़ेदार है। आप आलू मेथी बनाएं, गोश्त में बनाएं, किसी भी चीज़ में बनाएं, यानी बहुत अच्छी लगती है। और आपको पता है ये फुल ऑफ आयरन है। क्या कहते हैं, हमारी जो है ना ख़ास तौर पर लेडीज़ के लिए तो बहुत ही जो है ना फ़ायदेमंद होती है ना ग्रीन मेथी जो होती है। अच्छा, उसके लिए मैंने ये किया था कि ना हंडिया में जो मैंने ऑयल डाल के जो है दो जो है बड़ी सी प्याज थी, उसको थोड़ा सा जो है ना हल्का सा फ्राई कर लिया था। और उसके अंदर जो है फिर मैंने आधा किलो जो है ना बीफ का गोश्त ऐड कर दिया था, ताकि वो जो है ना भुन जाए। और उसमें मैंने 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया है भुनने के लिए। तो ये कि अब ये थोड़ा भुनेगा और इसका जो है ना थोड़ा सा कलर भी गोश्त का जो है चेंज हो जाएगा। आप इसको जो है ना मटन में भी बना सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, इसमें मैंने ऐड कर दिया है हरी मिर्चों का पेस्ट। ये मैंने तकरीबन जो है ना 8-10 छोटी वाली हरी मिर्चें ले ली थी और उनका जो है ना पेस्ट बना लिया था। और ये मैंने इसमें जो है ना ऐड कर दिया। जब इसका हमारा जो है इसका गोश्त का कलर चेंज हो गया उसके बाद डालेंगे हम, ठीक है ना। अदरक लहसुन में भून लो गोश्त को, तो जो है उसका जो है ना कच्चापन निकल जाता है और उसकी स्मेल भी निकल जाती है गोश्त की। तो गोश्त को हमेशा लाजमी अदरक लहसुन में भुना करें। अच्छा, अब हम स्पाइस की तरफ चलते हैं। इसके लिए मैंने जो है ना 1 टेबल स्पून डाला है देगी लाल मिर्च का पाउडर। 1 टीस्पून मैंने डाली है इसमें हल्दी। और क्या कहते हैं, इसमें डलेगी 1 टीस्पून ही मैंने इसमें मिर्चों का डाला है, लाल मिर्चों का। और 1 टेबल स्पून भर के मैंने इसमें धनिया ऐड किया है। और 1 टेबल स्पून ही भर के मैंने इसमें नमक ऐड किया है। ये सारे स्पाइसेस में डाल के हम इसको जो है ना भूनेंगे स्पाइस डाल के, ताकि जो है हमारा मसालों का जो कच्चापन होता है वो भी जो है ख़त्म हो जाएगा हमारे गोश्त के साथ जो है ना, जब हम इसको भूनेंगे अच्छे तरीके। अभी इसमें हम कोई पानी वानी नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि जो है ना अभी गोश्त का ही अपना पानी निकलता है। तो इसलिए अभी इसमें हमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये देखें थोड़ा सा जो है ना भुन सा गया मसाला सा, देखें। और जो है ना ऑयल भी थोड़ा सेपरेट होने लगे। तो इसमें मैंने 3 बड़े साइज़ के टमाटर पील ऑफ करके कट करके ये इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको जो है ना अच्छे तरीके से जो है ना भूनेंगे इसी में टमाटर में, क्योंकि अब टमाटर भी अपना पानी छोड़ेगा, गोश्त भी अपना पानी छोड़ेगा और हमने सब मसाले भी ऐड कर दिए हैं। तो अब हम इसी के पानी में इसको थोड़ा सा जो है ना भुनने के लिए और गलने के लिए छोड़ देंगे लिड लगा के। अभी हम इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे। अच्छा, इसके लिए मैंने जो है ना तकरीबन 1 किलो मेथी ली थी और उसको मैंने जो है ना वही उसके जो पत्ते होते हैं उसको जो है ना तोड़ के और जो है ना इसको धो लिया था अच्छे तरीके से, क्योंकि आपको पता है इसमें मिट्टी बहुत होती है। तो इसको जो है ना बहुत अच्छे खुले पानी में जो है ना धोना होता है, वरना फिर मिट्टी जो है ना वो किरकल सी जो है ना हमारे सालन में आएगी। इसलिए इसको बहुत अच्छे तरीके से धो लीजिएगा। और उसको मैंने जो है ना फिर उसके बाद इसको थोड़ा सा कट भी कर लिया था छुरी से ना, थोड़ा थोड़ा कट भी कर लिया था, क्योंकि अगर ज़्यादा बड़ी मेथी हो तो फिर तो उसको सही से कट करना पड़ेगा। वरना मेरी तो खैर छोटी मेथी थी तो मुझे इतना ज़्यादा वो नहीं करना पड़ा, कि बस मैंने थोड़ा थोड़ा इसको कट किया है। यानी थोड़ी सी काट ली, थोड़ी सी ऐसे रहने दी, इस तरीके से मैंने इसको कट करके रख लिया। और अब मैं जो हूँ इसके लिए जो है ना आलूओं को जो है ना पील ऑफ कर रही हूँ। तो मैंने इसके लिए जो है ना 5-6 जो है छोटे छोटे से आलू ले लिए थे। और मैं इसको जो है ना पील ऑफ करके और जो है ना साफ़ पानी में डाल रही हूँ, ताकि जो है इनका कलर ना ख़राब हो और ये सही रहेंगे जब हम इसमें अपने सालन में डालेंगे। अब हमारा जो है ना गोश्त जो है वो मैंने भुनने के लिए छोड़ दिया है। और अभी जो है क्या कहते हैं, वो अपने जब भुनेगा तो उसमें भी थोड़ा थोड़ा सा गल जाएगा। उसके बाद मैं उसमें पानी ऐड करके उसको गलने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि आपको पता है बीफ में थोड़ा टाइम लगता है तो गलने में, तो इसीलिए उसको जो है थोड़ा फिर टाइम लगेगा जब हम पानी डाल देंगे, जब तक हम अपना ये काम कर लेते हैं। और आप लोग सब बताएं कैसे हैं, सब ठीक ठाक हैं, सबकी तबीयतें वगैरह सब ठीक ठाक हैं? बस अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी अल्लाह का शुक्र है पहले से बेहतर हूँ। तो जी बस ये सब चीज़ें तो चलती रहती हैं, बस ये हमारी जॉब है, ये तो हम हमें करनी ही है, ज़ाहिर सी बात है। और घर के काम तो आपको पता है, चाहे लेडीज़ बीमार हो चाहे कुछ भी हो, वो तो उन्होंने करने ही होते हैं, हर हाल में ही करने होते हैं। तो मैं तो यही बात बोलती हूँ कि क्या कहते हैं ना औरत को शायद जो है ना बीमार ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो है ना बीमार होके भी कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि सारे काम तो खुद ही ने करने होते हैं। तो इसलिए बेकार ही है बीमार होना।
बीमार होके जो है ना वो फ़ायदा कुछ नहीं है। बस जो है आप डॉक्टर से दवाई ले आएँ, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला और खा लें और उसके बाद जो है आप घर के कामों में लग जाएँ। तो जी बस औरत की यही ज़िंदगी है, बस इसी में ही जो है बस क्या कह सकते हैं जी, राहत भी है। और अल्लाह ताला ने जो है औरत को बस जो है ना बहुत कहते हैं ना मज़बूत बनाया है, शायद मुझे तो ऐसा लगता है। यहाँ जो है ना ये हमारी बेटी साहिबा जो हैं इनको मैंने बोला चलो अब तुम जो है ना ज़रा तुम्हारा ऑफ़ है तो आटा गूँध लो। जब इसका ऑफ़ होता है ना तो मैं इसको फिर किसी काम पे लाज़मी लगा देती हूँ। ये बोलती है कि मम्मा जब मेरा ऑफ़ होता है तो आप मुझे किसी न किसी काम पे लगा देते हो। तो मैंने कहा सही है ना, बच्चों को करना चाहिए ना, जब ऑफ़ होता है तो भी करो, वैसे तो तुम पढ़ते रहते हो। तो मैं आज जो है आप लोगों को मैं अपने लिए कहवा बना रही थी, तो मैंने सोचा आप लोगों को जी मैं आपके साथ भी ये रेसिपी जो है ना शेयर कर लेती हूँ। ये नज़ले के लिए, खांसी के लिए बहुत अच्छा कहवा है। तो ये मैं लाज़मी जो है ना जब तबीयत ख़राब होती है वैसे भी जो है ना बना के ना हम लोग लाज़मी पी लेते हैं फिर, तो ज़रा गला वाला सही रहता है। इसके लिए मैंने जो है ना 1.5 कप पानी डाला था, क्योंकि मुझे 2 कप बनाने थे। तो उसके लिए मैंने जो है 2 छोटी इलायची डाल दी थी, 2 सिनेमन के स्टिक्स डाले थे और 4-5 मैंने काली मिर्चें डाली थी साबुत, और 4-5 ही मैंने इसमें लौंगे ऐड करी हैं। अब इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून जितना मैं इसमें डाल दूँगी अजवाइन। अजवाइन से आपको पता है कि ना सीने में जितना भी जो है ना हमारे रेशा बलगम होता है ये सब हमारा साफ़ करता है, तो अजवाइन का इस्तेमाल लाजमी किया करें। इसमें मैंने छोटे से 2 टुकड़े जो है ना गुड़ के भी ऐड कर दिए थे। अगर आप ऊपर से जो है ना शहद ऐड करना चाहें तो आप शहद भी ऐड कर सकते हैं, वरना आपको पता है सर्दियों में ज़रा गुड़ का इस्तेमाल ज़रा सही रहता है। तो ये मैंने जो है ना गुड़ इसमें ऐड कर दिया था। और अब मैं इसको जो है ना क्या कहते हैं, इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी अदरक का टुकड़ा ना, तकरीबन 1 इंच का टुकड़ा जो है मैंने कूट के और वो इसमें ऐड कर दिया, और मैं इसको जो है ना पकने के लिए छोड़ दूँगी। अब जी आ जाते हैं सालन की तरफ। तो देखें आप सालन जो माशाल्लाह से भुनाई पे आ गया है, ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें जो है क्या कहते हैं अपना डाल देंगे पानी। पानी अब आप गोश्त के हिसाब से डालिएगा कि क्या कहते हैं कि जितनी कसर हो उसमें गोश्त में उसी हिसाब से ऐड कीजिएगा। मैंने बस इसमें 1 कप ही डाला था, क्योंकि मेरा हाफ़ डन तो हो ही चुका था गोश्त ना। तो मैंने बस इसमें जो है 1 कप ऐड करके पानी, और बस फिर इसको जो है ना गलने के लिए छोड़ दिया था, क्योंकि इसमें अब बहुत ज़्यादा कसर नहीं थी। क्योंकि फिर जब आलू और वो भी डालेंगे मेथी, तो मेथी भी अपना पानी बहुत सारा छोड़ेगी, तो उसमें फिर जो है ना हमारा गोश्त की जो कसर होगी वो पूरी हो जाएगी। अब जी अब हम चलते हैं दोबारा से कहवे की तरफ। ये देखें माशाल्लाह से अब ये जो है ना इसमें बॉयल आ गया है, और थोड़ा पानी भी जो है कम हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी जो है ना 1/4 टीस्पून जितनी जो है, बस इसमें मैंने ऐड की थी चाय की पत्ती, और बस फिर इसको हमने ढकना लगा के बंद कर दिया था। चूल्हा यानी बिल्कुल बंद कर दीजिएगा, और फिर इसको दम पे रख दीजिएगा इस तरीके से, तकरीबन 5 मिनट इसको रख के दम पे, और बस फिर आप जो है ना इसको निकालें और फिर जो है ना इसको गरम गरम पिएँ। तो ये शाम में पी लिया करें, और जो है ना रात में जो है ना सोने से पहले लाजमी ले लिया करें। तो इससे जो है ना ये बहुत जो है ना फ़ायदा करता है। अच्छा, इसमें अगर हम जो है वो मुलेठी की स्टिक्स डालना चाहें, और वो जो होते हैं ना उन्नाप, वो बेस्ट है। मेरे पास इस वक्त थे नहीं अवेलेबल, तो जो है ना मैंने नहीं डाले थे, लेकिन जो है ना वो बेस्ट हैं खांसी के लिए, नज़ले के लिए। आप जो है ना लाजमी इसमें ऐड करें उन्नाप, और जो है ना जैसे 3 जो है ना पीस आप जो है ना उसके उन्नाप के डाल लें, और जो है ना 1 मुलेठी का टुकड़ा डाल लें। तो वो जो है ना गले के लिए हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होती हैं ये दोनों चीज़ें भी। अब हमारा जो है ना गोश्त माशाल्लाह से जो है ना गल गया था। आफ्टर 30 मिनट लगे थे इसको दोबारा से गलने में। तो मैंने अब इसमें जो है डाल दिए हैं जो मैंने आलू कट करके रखे थे, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। और जो है इसमें जो मैंने मेथी जो है डालनी है वो भी इसमें ऐड कर दूँगी, ताकि जो है अब हमारी जो है ना मेथी जो है गल जाए और फिर भुन जाए, और हमारे आलू जो है वो भी गल जाएंगे, और जो है ना फिर ये सालन जो है हमारा रेडी हो जाएगा इसी तरीके से। तो आलू डाल दिए इसमें मैंने, अब इसमें मैं मेथी भी ऐड कर दूँगी। आप सब भी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोगों को जो है ना किस किस को मेथी पसंद है। मुझे तो खैर बहुत पसंद है, और जो है मेरे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। बस इसका जो है ना सिर्फ बनाने का झंझट होता है, वरना टेस्ट में ये वाकई में बहुत मज़े की बनती है। तो बस इसको जो है ना जब मैंने तकरीबन जब ये बनाने बैठी थी, तो मैंने अपने बेटे से बोला चलो तुम भी मेरे साथ बनवाओ बैठ के। सुबह ही हम लोग बैठ गए थे बनाने के लिए नाश्ते के बाद, क्योंकि फिर जो है ना ये होता है कि जो है ना मासी आती है, तो फिर इंसान जो है ना सारी सफाई साथ में हो जाती है, जो भी कचरा वचरा होता है, और इसमें से मिट्टी भी बहुत निकलती है। तो तकरीबन हम दोनों ने बैठ के बनाई थी, तब भी जो है हमें तकरीबन 1.5 घंटा इसमें जो है ना लग गया था। तो बस मेथी का ये होता है
कि जो है ना इसको सिर्फ बनाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन पकती बहुत मज़े की और जल्दी भी बन जाती है। अब यहाँ देखें आप जो है ना क्या कहते हैं, आप जो है गैस जो है ना बिल्कुल स्लो हो गई थी। जब भुनाई का टाइम आता है तो गैस जो है बिल्कुल स्लो हो जाती है, और ना स्लो गैस पे जो है ना मुझसे तो भुना नहीं जाता बिल्कुल भी सालन, फिर उसमें फिर पानी पानी सा रह जाता है। तो ये माशाल्लाह से अब भुन गया था सालन जो है हमारा, और जो है मैं इसको जो है ना प्लेट में निकाल रही थी, और ये बिल्कुल जो है ना इसका ऑयल जो है बिल्कुल जो है सेपरेट हो गया था माशाल्लाह से। अच्छा, ऊपर से आप हरा धनिया हरी मिर्च ऐड करना चाहो तो कर लेना, वरना मैंने इसमें नहीं ऐड किया था, मैंने सिंपल ऐसे ही किया था, बस ऐसे ही निकाल लिया था। तो ये माशाल्लाह से बहुत मज़े का बना था। इंशाल्लाह आप लोग बनाएंगे तो फिर आप लोग भी ज़रूर मुझे बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। तो जी वीडियो पसंद आए तो जो है लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा, और अगर ज़्यादा पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा चैनल को, और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और जो है मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। मैं भी आपको इंशाल्लाह दुआओं में ज़रूर याद रखूँगी। तो ये हमारा माशाल्लाह से जो है सालन जो है रेडी हो गया है, हमारा मेथी आलू गोश्त का सालन। बस इसके बाद हमारा सालन रेडी हो गया था, और फिर मैंने जो है ना साथ साथ फिर रोटियां भी बनाने लगी थी, और फिर वही गैस का मसला था, तो बस मैंने फिर ऊपर तवे पे जो है ना बस इसको कर रही थी ऊपर से तवे पे, और जो है ना सेक मैं नीचे रही थी अपने सिलेंडर पे। चलें जी, अब जो है मैं मिलूँगी फिर किसी और नई रेसिपी किसी और व्लॉग के साथ। जब तक के लिए फिर मुझे इंशाल्लाह इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, बाय बाय।